वालेकुम, कैसे हैं आप सब? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम उर्दू का काम करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो प्यारे बच्चों, आज मैं आपको बहुत ही मज़े की कहानी सुनाऊंगी जो कि बहुत ही दिलचस्प है। जी हाँ, आज मैं आपको सुनाऊंगी श की कहानी। एक बड़े से जंगल में एक बहुत ही खतरनाक शेर रहता है। शेर बहुत गुस्से वाला होता है। एक दिन शेर को बहुत भूख लगती है और वो जंगल में खाने की तलाश में निकल पड़ता है। उसके रास्ते में एक बहुत ही प्यारा सा बड़ा सा शुतुरमुर्ग आता है। तो शेर कहता है, चलो ठीक है, तुम जो मुझे ला कर दोगे वो मैं खा लूँगा। शुतुरमुर्ग भाग के जल्दी जल्दी जाता है और बहुत ही मज़े के शलजम लेके आता है। तो प्यारे बच्चों, शलजम किस किस को पसंद है? सर्दियों में तो हम शलजम बनाते भी हैं और हम बहुत मज़े से खाते भी हैं। तो जब शुतुरमुर्ग शेर के लिए शलजम लेके आता है तो शेर कहता है, तुम्हें नहीं पता, मैं तो गोश्त खाता हूँ, मैं तो शलजम नहीं खाता। तो शुतुरमुर्ग कहता है, शेर साहब, मैं अभी आपके लिए कुछ और लेके आता हूँ। तो शुतुरमुर्ग वापस जाता है और बहुत मज़े का शरबत बना के लेके आता है। शेर गुस्से में आ जाता है। शेर कहता है कि ये क्या, तुम मेरे लिए शरबत लेके आ रहे हो, हालांकि मैं तो खाता हूँ गोश्त, अब मैं तुम्हें खा जाऊंगा। शुतुरमुर्ग तो और पास से ही एक शिकारी आ जाता है जो कि उसे छुपके देख रहा होता है। वो शेर पे जाल डालता है और खतरनाक शेर को पकड़कर अपने साथ ले जाता है और शुतुरमुर्ग हैप्पी हो जाता है। तो प्यारे बच्चों, किस किस को ये कहानी मज़े की लगी? अभी मैं आपको बताऊंगी कि इसको किस तरह से लिखना है। बड़े नुक्ते से शुरू कीजिए, पहले एक शोशा, फिर दूसरा शोशा और फिर थोड़ा सा तिरछे। ये एरोस को हमने फॉलो करना है। और एक चना, दूसरा चना और ये तीसरा चना और ये है श। ये शीन की आवाज है जिसको हम पढ़ेंगे श। अभी और प्यारे बच्चों, आपको पता है ये तो स का बाई है। स के पास कोई चना नहीं है, जबकि श के पास हैं 3 चने। जी, इसकी वोकैबुलरी रीड करते हैं। श शुतुरमुर्ग, श शेर, श शरबत, श शलजम। इसी तरह से आपने इसको है और लिखने के बाद इसकी अच्छे से दोहराई करनी है। जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह हाफिज़।